बहुत ही खूबसूरत व्यू है। और मुझे लगता है कि जो भी गादी फ्लो देख रहा है ना, वो भी मत जाओ, तुम लोग भी मत जाओ भाई। निकल चुके हैं गाइस, हम लोग का टिकट कंफर्म नहीं हुआ तो हम लोग फिर घूम ही लें सोच रहे हैं। स्कूल विजिट तो हम लोगों ने कब का छोड़ दिया है, 2 साल हो गए हम लोग को। लास्ट बार जब हम लोगों ने स्कूल विजिट किया था। अभी हम लोग धर्मशाला की गलियों में आगे बने रहिए अभी।